Welcome back to my channel. What बार्बी कलर का गेम है ना। आज हम लोग खेलने वाले हैं ग्रैनी चैप्टर 2 का लास्ट मतलब नाइट मेयर मूड। आई एम सो अनहैप्पी बिकॉज हम लोग ग्रैनी को बाय बोलने वाले हैं, बट कोई बात नहीं, हम ग्रैनी 1 करेंगे, वो खेलेंगे, पर उससे पहले हम और भी गेम्स खेलेंगे। आई डोंट नो व्हाट। एंड डे 1 आ गया। ना अब मेरे मोबाइल जो है, मेरा मोबाइल कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है, टैब नहीं, मोबाइल, उसमें लाइव होने का वो आ चुका है कि अब लाइव हो सकते। तो मैं थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ा लूँ अपने में, क्योंकि मेरे को कुछ दिखता नहीं क्लियरली, क्योंकि मेरे में ना वो बहुत ज़्यादा ब्लर ब्लर सा है, सब कुछ है बिखरा बिखरा। ओके, तो मैं इधर आ जाती हूँ, मैं नीचे बैठ जाती हूँ। काश ग्रैनी मुझे ना देख पाए। देख ली, कौन सी स्केल करेंगे। ओ भैया, और देख लेती हूँ यहाँ क्या है। एक्चुअली गाइस मेरी स्क्रीन जो है ना, थोड़ी सी ब्लर है, ठीक है, तो मुझे क्लियरली दिखता नहीं। मेरा मोबाइल एक्चुअली थोड़ा सा गड़बड़ हो चुका है, तो मुझे क्लियर दिखता नहीं। और ये गेट मुझे इस बार भी खुला मिल गया, तो मैंने सोचा क्यों ना हम लोग वही वाला एस्केप कर ले, हेलीकॉप्टर। और यहाँ तो पैडलॉक है। जहाँ तक मुझे लगता है ना, सामान हमको इस ड्रॉर में मिलता है, या इस ड्रॉर में मिल सकता है, या फिर यहाँ ऊपर, या फिर यहाँ पे रेंच रखा, और यहाँ पे भी हो सकता है। बट यहाँ हेलीकॉप्टर मैनुअल। हाँ, मुझे अमिका श्रीवास्तवा बुला रही है, पता नहीं क्यों। ओके, तुमको कुछ दिख नहीं रहा है ना? ये क्या है? तुमको क्या भेजी है? मुझे क्या लेना देना? ये क्या बदतमीजी है? जाओ यहाँ से, मुझसे बात। ये क्या कर रही है तुम? नाइटमेयर मूड में एस्केप। अरे यार आरोग्य से तू कहाँ भूल गया? नाइटमेयर मूड में एस्केप कर रही हूँ मैं ग्रैनी 2 का। मतलब मैं सारे एस्केप मेरे यहाँ से पूरे हो जाएंगे। ये बताओ कि क्रोवर में क्या मिलता है? ये तो कटिंग प्लायर्स मिले हैं। कटिंग प्लायर्स में जो काम ही नहीं, मैं हेलीकॉप्टर एस्केप कर। नीचे वाले में क्या मिलेगा? नीचे वाले में क्या मिलेगा बहरी? कौन सा लेवल है? सबसे पहला वो नीचे वाले में स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग की मुझे जरूरत नहीं है। ग्रैनी भी जब भी ग्रैंड पर जब दिया तो पहले मारा था। अच्छा, हेलीकॉप्टर की की कहाँ मिलेगी? हेलीकॉप्टर की उधर वाले कबर्ड में सामने उधर। ग्रैंड पर मम्मी है तुम्हें। मार मेरे पीछे, आज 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 आज। अरे मैं पता नहीं कब एक बार ऐसी गेम खेली थी, मैं मुझसे निकल गया था कुछ बहुत बड़ा। वो देखो क्या शैतानी पनी है मेरे साथ। आओ आओ, मारो मारो, सब मिल के मारो मुझे। वो देखो चिता वो। अरे कैसे करने हैं? कैसी तुम देख के कर रहे हैं? कैसोलीना कहाँ है? गैसोलीना जितर गैसोलीना कहाँ है? सेफ्टी कहाँ है? कुत्ते के वहाँ। कुत्ता कहाँ है? अपने कमरे में। उसका कमरा कहाँ है? ग्रैनी के बाद। और तीसरी फोटो कहाँ है? आई थिंक तो बाथरूम में होगी गई तीसरी फोटो।
मैं बाकी सब सामान के ऊपर पटक देती हूँ। हेलीकॉप्टर स्किप नाइटमेयर में मेरे को आसान नहीं लगा, लेकिन फिर भी अच्छा लगा। तो आडा ग्रैंडपा गाना गाता है, तो आडा कुत्ता टॉमी, साडा कुत्ता कुत्ता, तुम्हारा कुत्ता कुत्ता नहीं, तुम्हारा कुंडा सदीना का बच्चा है, तुम्हारा पोता। ये धीरे करो, पागल हो गई हो क्या तुम? सटिया गई हो, दूर जाओ दूर जाओ। वीडियो से प्यारा नहीं हो सकता तुम्हें अपने मम्मी का। मेरी मम्मी का बर्थडे है ही नहीं अभी, कुछ भी बकवास करोगी। अच्छा मेरी मम्मी की फ्रेंड का बर्थडे हो, ये बोलो ना सीधे सीधे। हाँ अभी मैं फ़ोन करके पूछ लूँगी, अगर यही हुआ तो मारूंगी मैं तुमको, तो तुम जान लो। तो उनके हस्बैंड का होगा, किसी न किसी का। अच्छा दोनों का हो सकता है, एनिवर्सरी हो, क्या पता। एनिवर्सरी है ना? क्यों? क्योंकि मेरी मम्मी तुमको ऐसे फालतू कामों के लिए याद कर सकती है। जी हाँ, क्योंकि इसको हमारी मम्मी इसको बड़ी फालतू समझती है। मुझको नहीं समझती, मुझे आज तक उन्होंने नहीं कहा कि इसका वीडियो बना दो, इसका बर्थडे है, इसका वो है। नहीं ऐसा तो मेरी मम्मी ने कभी भी नहीं बोला गाइस। अरे सब कहते हैं, इसको नहीं पता गाइस। मत मानो गाइस इसकी बात, पछताओगे। फोटो उठाते हो ग्रैनी है सामने, तो उसको मार देते हैं। अरे यार यही तो दिक्कत होगी, तुम ऐसे फंस जाती हो। हटो हट। मेरे अच्छे खास। अब रुक जाओ ग्रैंड पर, तुमको मैं गिरा गिरा के मारूंगी। तुम अरे ऐसी की तैसी ज़्यादा ना उड़ा करो, तुम्हें ज़्यादा उड़ने मतलब बिल्कुल नहीं पसंद। रुक जाओ ग्रैंडपा बेटा, बहुत उड़ रहे हो ना तुम, ग्रैनी के नाम पे तुम हो। आओ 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 आओ। दोनों आओ मतलब साथ में, ज़्यादा मजा आएगा। ग्रैनी देखो मुझे अच्छा नहीं लगता, बार बार ठीक है, क्योंकि तुम्हारे नाम पे गेम है, ऊपर से ये बुढ़ा क्रेडिट ले रहा है तुम्हारे नाम पे। तुमको तो मारना मेरे बाएं हाथ में दे देखो, अब बुढ़ा भी गया। अभी क्यों नहीं आ रहा बुढ़े? मुझे तो ये बुढ़ा बहुत ही बुला रहा था, कितना डरपोक बुढ़ा है ये। कहाँ हो भाई, आजा। अरे वही कह दे, बहुत मर रहे हो ना, बहुत देर से तुम दिमाग खराब वही कर रहे हो ना दिमाग का मेरे ना, तुमको ना सही हो जाओगे एक बार में। मुझसे ना ये फालतू के पंगे मत लिया करो। अच्छा एक और गड़बड़ हो गई गाइस, अब हमको जल्दी से इसके कुत्ते को मारना पड़ेगा। गेट हो गया है बंद, सिक्योरिटी रूम, ठीक है, और सिक्योरिटी रूम की चाबी है रूम के अंदर। तो जब ग्रैनी जिंदा होगी तभी रूम खुल सकता है। नहीं मैं ब्रांच नहीं लेके जाऊँगी, मैं यहाँ से जाऊँगी गन लेके, उड़ा दूँगी उसको कुत्ते को। ब्रांच में बाद में लाऊँगी, इतनी अच्छी होनी मैं मीट खिलाऊँ। जब तुम सामने ही मिल जाते हो तो मुझे तुमको ढूंढने की जरूरत नहीं। अब हम जाएंगे ऊपर से लाएंगे ब्रांच, क्योंकि अब मेरे ख्याल से क्या बचा है, तुमसे खाली कैसोलीन कैन बचा है और इसके पूरा हो जाएगा। बाकी जब ऊपर चिपकोनी बचा है, जब चिपकाना है वगैरह वगैरह वो सब मैं खुद ही करना है, कर दूँगी। यहाँ से सेफ भी लेनी है, उससे वो
मुझे कैसे भी कहने का ही बुढ़ा आ गया, मतलब गुड़िया भी जगी गई होगी। ओ ये खेल हो गया है, इतना डेंस गेम प्ले, बाप रे, ओ माय गॉड। एक बात बताओ तुम, यहाँ पे क्या कर, यहाँ पे शो मच जाते हैं। इधर चलते हैं, वो मुझे देखना नहीं है उसको, वो मुझे देख ना ले, क्योंकि रैनी ने मुझे देख लिया, दिक्कत हो जाएगी फिर। मैंने अपने हिसाब का शो तो मचा दिया। आ गई आ गई आ गई, देख ली से यार, गड़बड़ कितनी हो जाती है मुझे, उसको नहीं देखना था। अरे ग्रैनी जाओ यार, उसको पता है हम लोग नीचे मार देगी भी झुक के। मुझे बस वहाँ गए शोर मचाना है और वहाँ से दूर हो जाए, जैसे ग्रैनी अंदर की तरफ खोले और मैं अंदर घुस जाऊँ, बंद कर लूँ अंदर से। पर ये जाए तो इधर से वो बुढ़ा ना आ रहा हो, पागल, बहुत बड़ा एड़ा है वो। अब ना मैं जल्दी से इस गेट पे से टैप करती हूँ और भाग लूँ कि अभी ग्रैनी को आना है। अब ग्रैनी वहाँ आए, गेट खोलो ग्रैनी, गेट खोलो, खोल दी खोल दी। ऊपर चढ़ गए गैस फाइनली हम। नहीं नहीं, सामान भी तो लाना है वहाँ से, वो ले आए, उसके बाद यहाँ डोर लॉक लगा देंगे। देखो, एक पिक्चर ये हो गई, एक पिक्चर ये हो गई, ये हो गया, ये हो गया, डक टेप हो गया। बस अब क्या चाहिए मुझे, स्टन गन चाहिए मुझे, नीचे से लानी है मुझे, वो इसलिए लानी है, वो मुझे लानी है वहाँ पे शूट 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 करने के लिए और फिर वैसे गेम प्ले हो जाएगा ओवर। इसको यहाँ पर फिर मतलब ये कहीं ना कहीं आवाज़ करती हैं चीज़ें। इसको यहाँ पर तो इसको यहाँ पर को अब चाहिए ग्लास फ्यूज, इसको जहाँ चाहे वहाँ पर इसके लिए लानी पड़ेगी हमको वेपन, वो स्टन गन।
जस्ट ग्रैनी गुजरी है। तितली भागो भागो भागो। गन है बट मैं नहीं चाहती उसको मारना। मेरी एंडिंग में उसको मार के तो नहीं करूँगी। नाच, अरे नाच के पागल। अब मारूंगी, अब मारूंगी, अब मारूंगी, अब मारूंगी। ये बोला तो मारूंगी। हटो हटो हटो, जल्दी जल्दी जल्दी। अब उनके पास टाइम नहीं है। Sometimes I do something that makes feel me happy. कभी कभी मैं कुछ ऐसी चीज़ें कर देती हूँ ना जो मुझे इतनी खुशियाँ देती हैं ना, मैं बता नहीं सकती। अनएक्सपेक्टेड हैप्पीनेस। एक बात पहले ही मार दिया मैंने। मिस कितना होते हैं मुझसे। फाइनली फाइनली शिट। शिट यार, बस मुझे एक चीज़ याद रखनी है। यहाँ पे वेट करते हैं। फाइनली ला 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 ला। एक हैंड ग्रेनेड यहाँ रख लो। एक को बताती हूँ क्या करना है। अभी ना गैसोलीन कैन मैं पहले भर रही हूँ। भर ले थोड़ा, तू भी भर ले। तो गाइस अगर आपको पूरे वीडियो में मेरी आवाज़ ना आ रही हो तो आप मेरी आवाज़ क्लियरली सुन सकते हो। तो मैं ये कह रही हूँ कि मैं गैसोलीन कैन पहले भरेंगे और फिर हम अपना हेलीकॉप्टर एस्केप करेंगे और फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। कर दिया पूरा, मतलब अगले वीडियो मतलब कि इससे रिलेटेड नहीं होगा अगला वीडियो। एक यहाँ पे रख दूँ और इसको मैं थ्रो करूँगी यहाँ पे कहीं। हो गया उधर तो। हेलो भाई, नेम इज सूजी। ओके मेरी ये यार हमने खूंखार से अपने आप को बचा लिया। फाइनली वी डिड आवर ग्रैनी चैप्टर 2 ऑल मूड एस्केप्स। मैंने सारे मूड पार कर लिए। मुझे सारा कुछ खेलना आता है, हमने सब खेल लिया। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।